दैट इज इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग डिपार्टमेंट इज देयर, ओके, दैट इज मिनिस्ट्री, एंड दैट मिनिस्ट्री पब्लिश्ड प्रिंटेड वन बुक. द नेम ऑफ दैट बुक वॉज इंडिया 2000. ओके, इट मीन्स इन 2000 हाउ वॉज द कंडीशन ऑफ इंडिया. ओके, सो दैट वॉज एनुअल रेफरेंस बुक. सो दिस रेफरेंस बुक वॉज क्रिएटेड बाय रिसर्च रेफरेंस एंड ट्रेनिंग डिपार्टमेंट विच इज अ पार्ट ऑफ इंडियन गवर्नमेंट. दैट्स वाई इट इज वेरी ऑथेंटिक एंड इट इज वेरी ट्रस्टवर्दी. यू कैन गिव द रेफरेंस, यू कैन टेक द रेफरेंस ऑफ दिस बुक. ओके, इफ यू नीड एनी इन्फॉर्मेशन, दिस इन्फॉर्मेशन विल बी ऑथेंटिक, इट विल बी ट्रू एंड इट विल बी ट्रस्टवर्दी. ओके, डू यू अंडरस्टैंड इट? ओके, वेलकम एवरी वन इन द क्लास. So I hope you understand that what is trustworthy and authentic information that we get through the government departments, okay, which is okay. Am I audible now? Hello. ओके, समटाइम्स देर इज प्रॉब्लम ना. ओके, सो आई जस्ट एक्सप्लेन यू हाउ वी गेट द ऑथेंटिक एंड ट्रस्टवर्दी इन्फॉर्मेशन फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पब्लिकेशन. ओके, अदर इन्फॉर्मेशन फ्रॉम द न्यूज पीरियोडिकल्स, व्हाट वी सेड, मंथली मैगजीन्स, इट इज नॉट ऑलवेज ट्रू एंड ऑथेंटिक. बट व्हाट एवर द इन्फॉर्मेशन यू गेट, व्हाट एवर द प्रिंट इन्फॉर्मेशन यू गेट फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इट इज ट्रस्टवर्दी. Okay, do you understand? Hello? Okay. Okay, so let's take the next topic now. Okay, so let's see what is in that. It contains useful information about the land, its people, national emblems, political system, defense, education, cultural events, and an account of developments in the field of science and technology, environment, health and family welfare, social welfare, media of mass communications, along with basic data related to economics, finance, planning, agriculture, water conservation, rural development, food. Okay, or like this. So basically, whatever the book India 2000, okay, is published by government of India, which is authentic and trustworthy. It is a reference book, annual book, okay, and what it contains. So basically, it contains all the information you can see here, you can read here about defense, okay, about social welfare, about finance, about social welfare schemes, development happened in the country, okay. So everything about agriculture, about industry, about service sector, IT industry, automobile industry, okay, about trade, commerce, transport in the country, infrastructure in the country, condition of the youth, condition of child and woman, okay, condition of senior citizens in the country. So that book has information of that year in that publication, okay. So from this you can access that book, okay. Website is given. Okay, in the free time, go on this book, this website, you will find the information regarding all these things, okay, in that book. It is authentic one and it is trustworthy. So do you understand that in print media, publication by government is very authentic source to get the information about our past, about the modern India, okay? Hello? Am I audible? Okay, Virendra Patil. What about other students? Okay. So anybody having any doubt? We have seen two different things in print media. What it is? Newspaper. Okay, newspaper is a print media because printed news is there. Press Trust of India. Okay, Press Trust of India has different documents, articles, photographs of our past.
For example, in the Nehru government, in the Indira Gandhi government, okay, in Rajiv Gandhi government, Lal Bahadur Shastri government, at that time, what was the condition of India? Everything is included in that. It is printed, okay. But among all these, whatever printed by the government, whatever the published by government is authentic one. Authentic means you can trust it. There is no any false or fake information in that. Okay, authentic. Okay, now we will start the next return source, that is postage stamp. Okay. जो पोस्ट का स्टैंप है वो किसने किसने देखा है अब तक? किसने देखा है पोस्ट का स्टैंप? जब हमें कुछ लेटर आता है तो उस पे वो स्टैंप अटैच होता है, स्टिक किया होता है. ओके, किसने देखा है? ओके वीरेंद्र, नॉट हैव सीन. ओके विशाल प्रजापति, नॉट सीन. ओके, here's the information or a photograph given. We will see it now here. Okay, see here, this is the post stamp. Okay, Bharat, India given here. Okay, so let's see about the information. The post stamps don't reveal anything on their own. Okay, so what we are studying all this because we are studying about the sources of history. Okay, written sources of history. How we get the information about the history from these written sources? In that there is a post stamps. In that we have seen newspaper, we have seen press test of India. Now we are looking post stamps. So post stamps do not reveal anything on their own. इसका मतलब ये है, जब हम post stamp देखते हैं, तो उसे देखने के बाद हमें actually ये पता नहीं चलता कि वो history के बारे में क्या बता रहा है. Okay, मुझे सोचता हूँ ते आपल्याला कोणतीही गोष्ट सांगत नाही, बट येट अ हिस्टोरियन मेक्स देम स्पीक. ओके, इट मीन्स ऑन द पोस्ट स्टॅम्प देर इज नो डायरेक्टली इन्फॉर्मेशन गिवन दॅट येस ऑन दिस डेट समथिंग हॅपन, ऑन दॅट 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 इव्हेंट हॅपन्ड, दॅट वॉज द इम्पॉर्टंट स्कीम बाय गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया ऑर एनिथिंग एल्स. बट इफ यू आर अ हिस्टोरियन, ओके, इफ यू आर व्हेरी क्युरियस, देन यू विल गेट द इन्फॉर्मेशन फ्रॉम दॅट. ओके, you will try to find out the information about that post stamp, why that stamp was printed. Okay, there have been several changes in post stamps since India become independent. Okay, so basically when we got independent in 1947, after that every year government prints some stamps. Okay, but that stamps are changing every year. Okay, there is a different subject for that different stamp. Postage stamps reveal a lot to us about changing times due to the variety of sizes of the stamps, the novelty in the subjects and the color schemes. So basically, after the independence, okay, there was a different type of stamp, okay, that was printed. It would be in black white only because there was no color anything at that time. Okay, from if you find the stamp of that black white color, then you will understand that yes, it is of after this independence. Okay, it is not modern because it is black and white. But after that, some sizes of the stamp changes. Okay, color changes, different subjects on that stamp changes. Okay, so because of that, you get to know that yes, this stamp is of that time. So it reveals the information about that time. Us waqt ki information wo baya kar raha hai, aur us waqt ki information wo hame provide kar raha hai. Okay. Okay, so I have shown you the photo of the post stamps, right? Is my voice clear to all of you? Okay. Okay. So let's see about the post stamps ahead. What we have seen about the postage stamps? Basically, postage stamps हमें कुछ information अपने आप में देते, हमें उसमें information ढूंढनी पड़ती. Okay? और independence के बाद हमारे यहाँ जब जब
स्टैंप प्रिंट किए हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, तो वो अलग अलग कलर के, अलग अलग साइज के, अलग अलग सब्जेक्ट्स पे वो प्रिंट किए हैं। ओके, जब भी हम वो प्रिंट देखेंगे, वो स्टैम्प देखेंगे, तो हमें पता चलेगा यस इट इज ऑफ आफ्टर इंडिपेंडेंस, ओके इट इज इन 1990, इट इज प्रिंटेड इन 1960s, इट इन प्रिंटेड इन 1950s, ओके सो इट गिव्स द इंफॉर्मेशन अबाउट 1950s, 1960s, 1990s फॉर एग्जाम्पल। ओके सो बेसिकली पोस्टल स्टैम्प्स हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड द हिस्ट्री, ओके अबाउट आवर इंडिया पास्ट हिस्ट्री। द पोस्टल डिपार्टमेंट इश्यूज पोस्टल स्टैम्प्स ऑन अ वाइड वैरायटी ऑफ थीम्स लाइक पॉलिटिकल लीडर्स, फ्लावर्स, एनिमल्स, बर्ड्स, एन इवेंट और द सिल्वर, गोल्डन, डायमंड, जुबली और सेंचुरी, बाई सेंचुरी, ओके थर्ड सेंचुरी ऑफ डिफरेंट इवेंट्स। इट इज देयर फॉर अ वैल्यूएबल रिपोजिटरी ऑफ द हिस्ट्री। ओके सो बेसिकली वी हैव पोस्टल डिपार्टमेंट इन अवर कंट्री, राइट? हमारे हर गांव में पोस्टल ऑफिस होता है। ओके तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, सेंट्रल गवर्नमेंट का पोस्टल डिपार्टमेंट करके एक डिपार्टमेंट है। ओके जो डिपार्टमेंट क्या करता है, डिफरेंट थीम्स पे, थीम्स मतलब सब्जेक्ट, ओके डिफरेंट विषय पे, ओके अलग अलग विषय पे स्टैम्प प्रिंट करते हैं। ओके सो अलग अलग विषय क्या है, फॉर एग्जाम्पल समटाइम्स इट विल प्रिंट अबाउट द पॉलिटिकल लीडर। ओके वी नो दैट लाल बहादुर शास्त्री आवर प्राइम मिनिस्टर, ही वॉज इन 1964 टू 1966। ओके सो इफ देर इज अ मेमोरी ऑफ लाल बहादुर शास्त्री, ओके सो वॉट गवर्नमेंट विल डू, गवर्नमेंट विल डू अ पोस्टल स्टैम्प, ही विल प्रिंट अ पोस्टल स्टैम्प्स ऑन हिज बर्थ एनिवर्सरी, ओके ऑफ लाल बहादुर शास्त्री। So we will get to know that yes, this stamp is giving importance to Lal Bahadur Shastri, that is political leader. Okay, and you will get to know about the Lal Bahadur Shastri. Basically, it gives us the idea that yes, this leader is very important. Okay, if stamps are printed on that stamp, agar political leader ke vishay par agar print kiye gaye hote, to wo hame political leaders ke baare mein information dete hai. Aur baat hai flowers. ओके यू नो देर आर डिफरेंट टाइप ऑफ फ्लावर्स इन आवर कंट्री, ओके डिफरेंट वराइटीज। अगर किसी वराइटी को हमें इम्पोर्टेंस देना है, फॉर एग्जाम्पल लोटस, ओके इट इज आवर इम्पोर्टेंट फ्लावर इन आवर कंट्री। ओके सो वॉट विल गवर्नमेंट डू, इफ गवर्नमेंट वॉन्ट टू प्रमोट दिस फ्लावर इन द कंट्री, ओके गवर्नमेंट वॉन्ट टू गिव इम्पोर्टेंस टू दैट लोटस फ्लावर, देन गवर्नमेंट विल प्रिंट अ पोस्टल स्टैम्प्स विच विल हैविंग द information about the that flower, that is lotus, so it will reach to you, then you will come to know that yes, government is giving importance to this, okay, and you will know about that flower. And the same thing for the animals, okay, you know there are some rare animals which are going to extinct, okay jo hamari is duniya se khatam ho rahe hai, okay agar un animal ko hame bachana hai, kuch aisa message dena hai government ko, okay और पास्ट में भी गवर्नमेंट ने कुछ लोगों को मैसेज दिया है, तो वो पोस्टल स्टैम्प के जरिए हमें मैसेज दे सकते हैं, ओके और देयर इज अ सिल्वर जुबली, गोल्डन जुबली, डायमंड जुबली, ओके बाय सेंचुरी, ओके थर्ड सेंचुरी ऑफ डिफरेंट इवेंट, इट इज देयर फॉर अ वैल्यूएबल रिपोजिटरी। सो बेसिकली पोस्टल स्टैम्प्स गिव्स अस द इंफॉर्मेशन अबाउट दिस। ओके अब हम 21वीं सदी में जी रहे सा, ओके सब लोगों को पता है वी आर लिविंग इन 21st सेंचुरी। अब इस सेंचुरी के जब 25 साल पूरे होंगे इन 2025, गवर्नमेंट एक पोस्टल स्टैम्प्स अनाउंस करेगा, ओके और प्रिंट करेगा, जिसमें वो हम सिल्वर जुबली मनाएंगे, ओके 25 साल पूरे होने के बाद हम एंजॉय करेंगे। ओके जब ये पोस्टल स्टैम्प्स कुछ सालों के बाद हम देखेंगे, तो हमें पता चलेगा अरे हाँ 2015 में सिल्वर जुबली थी 21st सेंचुरी की और वो हमने सेलिब्रेट की। ओके इस प्रकार पोस्टल स्टैम्प से जब हमें उसे देखते हैं, हम उसे रीड करते हैं, तो हमें हिस्ट्री के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। ओके सो डू यू अंडरस्टैंड हाउ पोस्टल स्टैम्प्स हेल्प्स अस टू नो अबाउट आवर हिस्ट्री।
ओके, हम उसके बारे में एक एग्जांपल भी देखेंगे। ओके ओके, तो हम उस पोस्टेज स्टैम्प्स के बारे में एक एग्जांपल देखेंगे। सी हियर, डू यू नो द इंडियन गवर्नमेंट इशूड द जल कुपर ओके स्टैम्प इन 1977। सो इन 1977 आवर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इशूड और प्रिंटेड वन स्टैम्प। सो इट्स नेम वॉज जल कुपर। जल कुपर वॉज एन इंटरनेशनली अक्लेम्ड फिलेटेलिस्ट। ओके, सो जल कुपर वॉज इंटरनेशनली अक्लेम्ड, इट मीन्स अंतरराष्ट्रीय स्तर पे वो प्रसिद्ध था। ही वॉज फेमस इंटरनेशनली। ओके, एंड हु वॉज ही? ही वॉज फिलेटेलिस्ट। फिलेटेलिस्ट मीन्स एन एक्सपर्ट ऑन द सब्जेक्ट ऑफ पोस्टेज स्टैम्प्स। सो बेसिकली इन 1977 देर वॉज वन पर्सन ओके इन वर्ल्ड हु वॉज वेरी फेमस, जल कूपर। ओके, ही वॉज स्टडिंग अबाउट द पोस्टेज स्टैम्प्स। सो ऑन दैट पर्सन, टू गिव इम्पोर्टेंस टू दैट पर्सन, ओके टू गिव रिकग्निशन टू दैट पर्सन, आवर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इशूड वन स्टैम्प इन 1977। उस जल कुपर को प्रसिद्धि देने के लिए, उसका महत्व लोगों को समझाने के लिए, हमारे गवर्नमेंट ने 1977 में एक पोस्टेज स्टैम्प इशू किया। बॉर्न इन पारसी हाउस होल्ड इन मुंबई, ओके थोडक्यात हा जो काही जल कुपर आहे ओके हा पारसी फॅमिली मध्ये जन्माला आला, व्हेअर इन इंडिया इन मुंबई। ओके, कुपर एडिटेड इंडिया स्टैम्प जर्नल। ओके, इंडिया का एक स्टैम्प जर्नल होता है जिसमें सभी अब तक के स्टैम्प्स की इंफॉर्मेशन होती है। तो ये जल कुपर ने क्या किया, उसने अपना कंट्रीब्यूशन दिया। ओके, उसने अपनी मेहनत की और हमारी जो इंडिया की जो सिस्टम है पोस्टल जर्नल ओके उसको उसने सुधारा। ही वॉज द फाउंडर ऑफ फर्स्ट फिलैटेलिक ब्यूरो इन इंडिया एन ऑफिस दैट कलेक्टेड stamps. Okay, so basically he was the founder of one of the office in India. So what was the name of that office? It was the Philatelic Bureau of India. It means it will collect all the postage stamps okay in the country. It will keep the copy of that. He founded the Empire of India Philatelic Society. He went on to write many books on this subject. Okay, as we have seen that Jal Cooper was born in Mumbai. Okay, he studied very deep in postal stamps. Okay, so he established, founded, what he founded? Philatelic Bureau of India. Okay, an office that collected stamps. Jo stamps collect karte us office ki bhi usne sthapna ki. Uske baad usne Empire of India Philatelic Society ki bhi sthapna ki. He went on to write many books on this subject. पोस्टेज स्टैम्प्स के बारे में उसमें बहुत सारे बुक्स भी लिखे। ही गेव अ साइंटिफिक बेंट टू हिज हॉबी। सो बेसिकली कलेक्टिंग द पोस्टल स्टैम्प्स वाज हिज हॉबी। ओके, स्टडिंग अबाउट इट वाज हिज हॉबी, बट उसने उसको साइंटिफिक टच दिया। ओके, टेक्निकल टच दिया, साइंटिफिक टच दिया। साइंटिफिक तरीके से उसने स्टैम्प बनाने को इंडियन गवर्नमेंट को बोला, सजेस्ट किया। ओके, तो उसकी हॉबी को उसने साइंटिफिक टच दिया। He played a pivotal role in taking the study of Indian postage stamps to the international level. Okay, it means क्या? इसका मतलब उसने Indian government को help की, हमारा जो stamp system है, हमारे जो postal stamps है, उसको international level पे लेने ले जाने के लिए। Okay, it means हमारा जो postal stamps था, उसको international recognition मिल गया। Okay, it got international recognition, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे उसे प्रसिद्धि मिल गई। ओके, इसलिए जल कुपर ने इंडियन गवर्नमेंट को मदद की, उसने अपना कंट्रीब्यूशन अपने देश के लिए किया। ओके, हैविंग स्टार्टेड हिज करियर एज अ पोस्टेज स्टैम्प्स कलेक्टर, कुपर अचीव्ड द एक्सपर्टीज ऑफ द फिलैटेलिस्ट एट द इंटरनेशनल लेवल। सो बेसिकली उसने क्या किया, अपना करियर कैसे स्टार्ट किया, उसका करियर मतलब उसका जॉब था जो भी पोस्टेज स्टैम्प्स है उसको कलेक्ट करना, उसकी ये हॉबी थी, उसका ये छंद था। ओके, तो उसी को ही उसने अपना करियर बना लिया, उसी में उसके अपनी एक्सपर्टाइज हासिल की। ओके, बहुत स्टडी किया और इंटरनेशनल लेवल पे एक बहुत बड़ा फिलेटलिस्ट बन गया। ओके, ही बिकम अ इंटरनेशनल लेवल फिलेटलिस्ट।
The post stamps on Jal Cooper is an important source to understand his significant contribution to this field. Okay, see, this was the stamp which was published or issued in 1976. Okay, basically it is giving the information about Jal Cooper, okay, to us, his contribution to our country, हमारे देश के लिए उसने जो योगदान दिया, जो सहयोग दिया, तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन हमें ये पोस्ट स्टैम्प देता है. तो इस प्रकार अलग अलग थीम्स पे, अलग अलग सब्जेक्ट्स पे, पॉलिटिकल लीडर पे, साइंटिफिक टॉपिक्स पे हमारी गवर्नमेंट अलग अलग टाइम पे स्टैम्प्स इशू करती है. और जब भी हम ये स्टैम्प्स देखते हैं, जब भी हम ये स्टैम्प्स रीड करते हैं, तो हमें उस पर्टिकुलर थीम के बारे में, पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है. ओके, सो डू यू अंडरस्टैंड दिस? और एनी डाउट इन दिस? ओके, सो बेसिकली इसका मतलब क्या हुआ, पोस्टल स्टैम्प से हम हमारे हिस्ट्री के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं. ओके, जिस प्रकार पुराने न्यूज़पेपर से हम इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया से हम हिस्ट्री के बारे में हमारे इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, उसी प्रकार पोस्ट स्टैम्प से भी हम इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं. ओके, इज इट क्लियर नाउ? ओके, यस प्रजापति, व्हाट डाउट यू हैव? नेटवर्क इशू? ओके, डू वन थिंग, जस्ट रिफ्रेश योर नेटवर्क एंड ज्वाइन अगेन. आई थिंक अदर स्टूडेंट आर एबल टू हियर मी ना. ओके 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 विशाल, यू कैन डू one thing, you can also access this same lecture on YouTube also, right? Because it is recorded one. Later on you can do this. Okay, so this was about the postage stamps. So now friends, we have completed written sources of the history, okay, of modern India. Because in this ninth standard you are going to see the history of our India आफ्टर द इंडिपेंडेंस, मतलब 1947 के बाद जो कुछ हमारे देश में हुआ है, घटित हुआ है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन हम इस स्टैंडर्ड में देखने वाले हैं. ओके, तो हम ये इंफॉर्मेशन कहाँ कहाँ से मिलती है? रिटर्न सोर्सेस से. तो रिटर्न सोर्सेस ने हमें क्या देखा, हमने देखा न्यूज पेपर, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया देखा, उसके बाद हमने पोस्ट स्टैम्प्स देखा. ओके, तो इस को पढ़ने के बाद, इसको स्टडी करने के बाद, हमें हमारे इंडिपेंडेंस के बाद जो भी कुछ घटनाएं हुई है हमारे देश में, जो भी डेवलपमेंट हुआ है, जो भी कुछ डिफरेंट सब्जेक्ट्स पे इवेंट्स हुए है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है. ओके, तो हमने देखा रिटर्न सोर्सेस, अभी रिटर्न सोर्सेस हो गए खत्म, उसके बारे में आते हैं मटेरियल सोर्सेस. ओके, उसके बारे में क्या है, मटेरियल सोर्सेस. सो फ्रॉम द मटेरियल सोर्सेस व्हाट डू यू अंडरस्टैंड, जस्ट टेल मी. ओके, whether it is wrong, right, no doubt. Okay, now we are going to see about the material sources. So what do you think, what is the material sources means, what actually it is? If you know, just write it down. Right, wrong, no matter. Okay, no issue, just you should give the answer. Okay, yes, anybody among you? Yes, it will be a object. Very true. Okay, exactly. Very perfect answer, Kadambari Chaudhary. Very good. Yes, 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 like a coin. So basically, material means one of the object. Okay, so that object basically gives us the information about our history. So this is nothing but the material sources. पहले हमने देखा कि written sources में क्या-क्या होता है. Okay, हमें written sources के बारे में, print के पढ़ने के बारे में. ओके, हमें हिस्ट्री की इन्फॉर्मेशन कैसे कैसे मिलती है वो हमने देखा. अभी हम मटेरियल का देखेंगे. ओके, मटेरियल सोर्सेस में
कुछ ऑब्जेक्ट्स हमारे पास होंगे, कुछ ऑब्जेक्ट्स हमें मिलेंगे, उसको हम स्टडी करेंगे और उसके बारे में, उसके बाद हमें हिस्ट्री के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। सी नाउ, व्हाट आर दी मटेरियल सोर्सेस? सी हियर, कॉइन, कॉइन इज ऑब्जेक्ट। प्लेसेस ऑफ वर्शिप, ओके, प्लेसेस ऑफ वर्शिप मीन्स टेम्पल्स, ओके, मॉस्क, चर्च, ऑल दिस थिंग्स, ओके। सो दीज आर नथिंग बट दी प्लेसेस ऑफ वर्शिप। अनदर वन इज थिंग्स इन डेली यूज। देर आर सम थिंग्स दैट वी यूज डेली, हम हर रोज की जिंदगी में यूज करते हैं, ओके। उस चीजों के बारे में स्टडी करने के बाद हमें हिस्ट्री की इंफॉर्मेशन मिलती है। रॉयल सील्स, ओके। सो फ्रेंड्स, हमें पता है कि हमारे देश में डिफरेंट किंग्स रहते थे, राइट? उस किंग्स की अपने अपने सील्स होते थे, अपने अपने स्टैम्प्स होते थे, ओके, अपने अपनी मोहर होती थी। वो मोहर अपने किसी भी उसको हुक्म गए थे, राइट? वो जो सील्स होती है, तो उस सील्स को पढ़ने के बाद भी हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है। अपन जे सिक्का जला म्हणतो, ओके, सिक्का किंवा मोहर ज्याला म्हटलं जातं, तर इट इज नथिंग बट दी रॉयल सील्स। मॉडर्न आर्किटेक्चर, ओके, मॉडर्न आर्किटेक्चर मीन्स जो अलग अलग पद्धति से हमने जो बिल्डिंग बांधी है, ओके, बिल्डिंग का हमें कंस्ट्रक्शन किया है, निर्माण किया है, उस बिल्डिंग को देखने के बाद, वो एक टाइप का ऑब्जेक्ट है, एक टाइप का मटेरियल है, ओके। उसको पढ़ने के बाद भी, उसको देखने के बाद भी हमें इंफॉर्मेशन मिलती है। क्लोदिंग, ओके, हमारा रहन सहन कैसा है, हमारा पोशाक कैसा है, हम कपड़े कैसे पहनते हैं, उसके बारे में, इट इज वन ऑफ द मटेरियल एंड इट इज वन ऑफ द सोर्स। म्यूजियम्स आर देयर, ओके, डिफरेंट म्यूजियम्स, जो वास्तु संग्रहालय होती है, ओके, उस संग्रहालय में भी हमें कुछ ऑब्जेक्ट्स मिलते हैं, जहाँ बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स कलेक्ट किए हुए रहते हैं, ओके। उस ऑब्जेक्ट्स को पढ़ने के बाद वी गेट टू नो अबाउट द हिस्ट्री, ओके। ओके, सी गाइज, वी विल सी नाउ वन बाय वन, ओके। यस, स्वॉर्ड्स इज ऑल्सो वन ऑफ द दैट टाइम, ओके। फ्रॉम द स्वॉर्ड ऑल्सो यू कैन अंडरस्टैंड दैट, यस, इट इज ऑफ विच पीरियड, विच इरा, विच टाइप, हु वाज यूजिंग इट। ओके, शैल वी स्टार्ट नाउ फ्रॉम द कॉइन, वन ऑफ द मटेरियल। स्वॉर्ड मीन तलवार, स्वॉर्ड का मतलब होता है तलवार, ओके। तो देखिए, अब हम कॉइन से शुरू करेंगे, वी विल स्टार्ट फ्रॉम द कॉइन। वी कैन ऑल्सो अंडरस्टैंड हिस्ट्री विद द हेल्प ऑफ कॉइन्स एंड द चेंजेस इन द प्रिंटिंग ऑफ करेंसी नोट्स, ओके फ्रेंड्स। सो दे आर बेसिकली टेलिंग अस दैट वी कैन अंडरस्टैंड हिस्ट्री, हमें इतिहास का पता चल सकता है, हाँ, हिस्ट्री का पता चल सकता है, ओके, विद द हेल्प ऑफ कॉइन्स एंड द चेंजेस इन प्रिंटिंग ऑफ करेंसी नोट। अलग अलग कॉइन अगर हमारे पास है, पुराने जमाने के, नए जमाने के, ओके, और पुराने जमाने के जो नोट होंगे, नए जमाने के जो नोट होंगे, हम वो जब वो कंपेयर करेंगे, जब देखेंगे, तो उस पे हमें कुछ इंफॉर्मेशन मिलती है, ओके। तो उस कॉइन पे जो कुछ इंफॉर्मेशन दी होती है, जो ईयर दिया होता है, तो उसके कॉन्टेक्स्ट में उसको पढ़ने के बाद हमें उस साल की, उस वक्त की, ओके, उस पीरियड की हिस्ट्री हमें पता चलती है, ओके। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया प्रिंट्स द नोट्स, हमारे जो नोट हमारे पास अब हम यूज कर दे, वो को प्रिंट करता है हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इट हैज इट्स हेडक्वार्टर्स इन मुंबई। सो रिजर्व बैंक का हमारा जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। सो सी हियर एग्जाम्पल ऑफ कॉइन इज गिवन, ओके, 1 रुपी कॉइन इज हियर, देर इज 1970, ओके, एक 1970 में ये कॉइन प्रिंट किया गया था और स्टैम्प किया गया था, ओके, इशू किया गया था। तो यू कैन सी हियर इन 1970 यू कैन सी व्हीट ओवर देयर, जो गेहूं होता है, तो गेहूं के दो वी कैन से पिक्चर आप यहाँ स्टैंप हुए देख सकते हैं, ओके। सो फ्रॉम दैट व्हाट यू अंडरस्टैंड, बेसिकली यू अंडरस्टैंड दैट इन 1970s देयर वाज अ पीरियड ऑफ हाईएस्ट ग्रोथ ऑफ द व्हीट और गेहूं। गेहूं का उत्पादन उस वक्त में लिया जाता था, गेहूं को
उत्तेजना लोगों को दी जाती थी, लोगों को प्रोत्साहित किया जाता था कि आप लोग गेहूं का उत्पादन कीजिए, सो हम स्वावलंबी हो सके, ओके, हम आत्मनिर्भर इस सेक्टर में हो सके, ओके. द कॉइन्स फ्रॉम 1950 टू दोज यूज्ड एट प्रेजेंट, द मेटल्स यूज्ड फॉर मेकिंग देम, देयर डिफरेंट शेप्स, द डाइवर्सिटी ऑफ द सब्जेक्ट्स ऑन देम, टुगेदर हेल्प अस टू अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंट कंटेम्पररी इश्यूज इन इंडिया. ओके, सो बेसिकली व्हाट दे आर टेलिंग अस, ओके, फ्रॉम 1950 टू टिल नाउ देयर आर डिफरेंट कॉइन्स वी वेयर यूजिंग. ओके, हम अब पैसा यूज करते नहीं, ओके, सभी रुपीज का कॉइन हमारे पास अभी है, एक रुपया दो रुपए से हम उसके आगे हमारे पास कॉइन है. मगर जब हम पीछे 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 जब तक हम जाते हैं, पिछले साल, पिछले साल, ओके, 1970, ओके, 1950, तब 10 पैसे का कॉइन, 1 पैसे का कॉइन, 25 पैसे का कॉइन, 50 पैसे का कॉइन इस्तेमाल किया जाता था. उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट मेटल यूज किए जाते थे, स्टील यूज किया जाता था, कभी कभार तो सोना भी यूज किया जाता था, कभी कभार तांबा यूज किया जाता था, कॉपर यूज किया जाता था. सो आप लोगों को जब हम देखते हैं, उसका शेप देखते हैं, उसके ऊपर डिफरेंट डिफरेंट चीजें प्रिंट की हुई होती है, ओके, उसको स्टडी करने के बाद आपको ये पता चलता है कि हाँ, ये कॉइन उस जमाने का है और उस जमाने में उस वक्त ये चीज हमारे देश में हो रही थी, इस चीज को गवर्नमेंट ने इंपॉर्टेंस दिया था. ओके, फॉर एग्जाम्पल स्वामी विवेकानंद, देर आर सम कॉइन्स इन इंडिया, ओके, ऑन विच द फोटो ऑफ स्वामी विवेकानंद इज प्रिंटेड और इट इज स्टैम्प्ड ऑन दैट. ओके, सो बेसिकली व्हाट इट गिव्स अस द इंफॉर्मेशन अबाउट स्वामी विवेकानंद, ओके, हिज बर्थ एनिवर्सरी, हिज डेथ एनिवर्सरी और यूथ डे, वी कैन से युवक दिन हमारे देश में जो मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद के जन्म तिथि पर, ओके, तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन हमें मिलती है. वो कॉइन भी कभी कभार प्रिंट हुआ होता है. अगर उस तरह का कॉइन हमें मिल गया तो आपको पता चलेगा कि उस वक्त यूथ डे सेलिब्रेट किया गया था. ओके, उसी प्रकार यह आप गेहूं का देख सकते हैं, तो इसका मतलब क्या है, डिफरेंट सब्जेक्ट है और गेहूं की इंपोर्टेंस दिया गया था उस वक्त 1970s में. ओके, प्रोत्साहित किया गया था लोगों को गेहूं लगाने के लिए. ओके, सो बेसिकली इट गिव्स अस द इंफॉर्मेशन अबाउट द कंटेम्पररी इश्यूज ऑफ इंडिया इन दैट टाइम. ओके, फॉर एग्जाम्पल कॉइन्स टू कन्वे द मैसेज ऑफ पॉपुलेशन कंट्रोल. इफ गवर्नमेंट वॉन्ट्स टू गिव द मैसेज ऑफ पॉपुलेशन कंट्रोल टू कम इंडियन सिटीजन, देन वॉट विल गवर्नमेंट डू, गवर्नमेंट विल प्रिंट सम मैसेज ऑन दैट कॉइन और नोट. ओके, एंड दैट नोट will circulate in public and people will see it, then people will come to know that yes, government is giving importance to control the population. Okay, basically this gives us the idea about our past. Also importance of agriculture and farmers. See here importance is given, see here in this coin photo, importance is given in for agriculture and farmers. So when it was given, it is currently also given, but in 1970s also importance was given to agriculture and farming. That's why this type of coin was printed in that time, or we can say stamped on that time or issued at that time. Okay, so this is one of the material source that is giving us the information about our past to us. Okay guys, do you understand it, how coins helps us to know about our history? Who was established coin in India? So basically it is not like that who was established, it was started from there was coin in every king. Okay, Chhatrapati Shivaji Maharaj, before that, after that British has come, there was coin. Okay, then we become independent, then our country started to print notes and different coins. So it is not basically directly who established coin in India. It is our government, okay, Indian government.
So do you understand it, Vishal Prajapati? Okay, we are giving photo of Gandhiji on note because Gandhiji has contributed in our freedom struggle. Okay, very much. So we are giving them the importance, highest importance in our country. Okay, so to give him importance, we have printed his photo on our notes. So likewise that if you go to America, then there is different person whose photo is printed on American dollar. Okay, because there was different person who was very important according to American people. Oh yes, yes, it is American dollar. If you go to Pakistan, then Pakistani rupee has not Gandhiji's photo. Okay, Pakistan has Muhammad Ali Jinnah's photo. Okay, yes, it is George Washington's photo on that dollar. Okay, friends, for anybody having any doubt up to now? Up to now, we have seen written sources and we have just started material sources. How to get information about our modern India, information about the history of our India after independence, okay, post-independence era. Okay, so I hope you have understood today's lecture. If anybody having any doubt after this lecture also, you can always ask me. Okay, so how was today's lecture? Do you understand or not? Okay. So you people have understood. Now you have one work. Okay, you have to revise this topic at home. Okay, and I will ask you some questions based upon this in the next lecture. Okay, so be prepared, be ready. So goodbye to everyone now. Yes, good evening, goodbye, good night, bye bye.